अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, प्यारे भाइयों, सब कैसे हैं? मैं उम्मीद करता हूँ आप ठीक होंगे। मेरे पास गाड़ी आई है अकाडिया 2009 मॉडल, 2009 मॉडल। प्रॉब्लम इसका ये है कि गाड़ी जो है ये क्रंक नहीं कर रही। ठीक है, ये देखें, नो क्रंक नहीं कर रही और कुछ भी जो है ना नहीं कर रही। ठीक है, और हमारी सिक्योरिटी की लाइट भी ऑफ हो जाती है। सिक्योरिटी का भी इशू नहीं है इसका। जो यहाँ पर नज़र आ रहा है आपको, गियर की जो लाइट है PRNDL, यहाँ पे हमारी लाइट जो है नहीं आ रही, जिसकी वजह से कम्युनिकेशन भी नहीं हो रही और गाड़ी जो है वो सेल्फ भी नहीं दे रही। लेकिन मज़े की बात ये है एक कि ये ऑटो VN ले रहा है। ठीक है, अगर मैं इसको कंप्यूटर लगा के चेक किया, थोड़ी वीडियो लंबी होने वाली है तो साथ रहिएगा। इसमें कोई इशू लगता है, कैन कम्युनिकेशन का इशू है। तो ये देखें, ये इसने ऑटो VN तो ले लिया है, बट जो इसकी कम्युनिकेशन है वो नहीं हो रही गियर के साथ और प्लस इंजन के साथ। ओके, मैनुअल है, मैनुअल AC। ओके, तो ये इंजन है। ओके, ECM के अंदर मैं जाऊंगा और चेक करूंगा कोई कोड वगैरह है या। जैसे देखें, कम्युनिकेशन ECM के साथ नहीं हो रही, प्लस TCM के साथ कम्युनिकेशन नहीं हो रही। ओके, 1 बाय 1 चेक करते हैं। फ्यूल पंप के साथ, ओके, फ्यूल पंप के साथ हो रही है। लास्ट कम्युनिकेशन विद इंजन कंट्रोल मॉड्यूल ECM U100। ओके, ठीक है, ये लास्ट कम्युनिकेशन में आ गया। प्लस बॉडी कंट्रोल हमारा कम्युनिकेशन कर रहा है या नहीं कर रहा। और इसके बाद मैं चेक करूँगा ABS। ओके, बॉडी कंट्रोल में भी कम्युनिकेशन नहीं है। तो बाकी जो मेन ज़रूरी है, उसके बाद एंटी ब्रेक लॉक सिस्टम है, इसको चेक करूँगा किसके साथ हमारी कम्युनिकेशन है या नहीं है। ओके, इसके साथ भी हमारी कम्युनिकेशन नहीं हो रही, तो चेक करना पड़ेगा कहाँ पर इशू है। ओके जी, ये हमारी इसका डायग्राम है। तो मैं आपको शो कराता हूँ कि हमारी ये जो दो टायर हैं, सॉरी, ये ABS एंटी ब्रेक लॉक सिस्टम जो है हमारा, ये रहा। इसमें हमारी जो ये हमारा कनेक्टर है X111। ठीक है, यहाँ से अब हमारा देखें, इसमें से ABS की तरफ जा रही हैं, इसके पीछे बॉडी कंट्रोल है और बॉडी कंट्रोल और ABS है। X111 ये हमारा कनेक्टर है। अब ABS शॉर्ट है या क्या वजह है, उसकी वजह से हमारा बॉडी कंट्रोल भी पीछे कम्युनिकेशन नहीं कर रहा और हमारा जो फ्यूल पंप है ये तो कम्युनिकेशन कर रहा है। ठीक है, तो हमने सिंपली ये देखना है कि हमारा ABS में इशू है, ये शॉर्ट है, या ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन जो है ये इसमें इशू है, या इंजन कंट्रोल मॉड्यूल में। तो देखते हैं कि ये वाली जो वायर है इस कनेक्टर के आगे, ये हमारा कनेक्टर डिसकनेक्ट है X111। अगर ये हमारा कनेक्टर है तो कनेक्टर हमारा ठीक लगा हुआ है, बैठा हुआ है, तो फिर हमारे चेक करते हैं कि ये जो दो तारे हैं, वायर हैं 14 और 26 नंबर। जो इसका कनेक्टर है ABS का, इसके अंदर 14 और 26 नंबर है हमारी वायर इनपुट हो रही हैं, और जो इसमें से आउटपुट हो रही हैं 15 और 27। ये दो नंबर हैं और ये जा रही हैं ट्रांसमिशन में और प्लस इंजन कंट्रोल मॉडल में, ये रहा। ठीक है, ये हमारा इंजन कंट्रोल मॉडल रहा। अब हमने क्या करना है, अगर हमारा ABS शॉर्ट है तो फिर मैं इसकी जो तारें हैं, ये जो इनपुट हो रही हैं यहाँ से कनेक्टर के बाद, ये जो दो तारें हैं ये हमारी जो कनेक्ट हो रही हैं इसके अंदर जा रही हैं, मैंने इसको यहाँ से कट करना है
जो आउटपुट कर रहा है ABS, इनको 15 और 27 इनको कट करके मैंने इनको ज्वाइन कर देना है। मेरी जो ये कनेक्टर है, उसके बाद जो कनेक्टर और जो ABS का जो कनेक्टर है, इसके अंदर जो हमारी इनपुट हो रही हैं, जो तारें अंदर जा रही हैं, मैंने इनको इसके साथ ज्वाइन करना है। और फिर मैं देखता हूँ कि इसमें हमारा ट्रांसमिशन कम्युनिकेशन कर रहा है, इंजन कंट्रोल मॉड्यूल जो है वो कम्युनिकेशन कर रहा है कि नहीं कर रहा। तो चलते हैं गाड़ी की तरफ, वहाँ पर देखते हैं हमारा प्रॉब्लम सॉल्व होता है कि नहीं होता। ओके जी, बोनट के और ये रहा हमारा ABS का कंप्यूटर, ठीक है। ये रहा हमारा एक कनेक्टर जिसमें से हमारी वायर आ रही है अंदर वाली साइड पर, जिसमें हमारी कम्युनिकेशन की वायर है, और यहाँ से होके हमारी ये ABS में जा रही हैं। ABS में हमारी कम्युनिकेशन नहीं हो रही थी, ठीक है। अच्छा, अब सिंपली ये बात है कि शॉर्टकट जो डायग्राम में है उसके मुताबिक हमारी जो दो तारें हैं वो यहाँ पीछे से अंदर से आ रही हैं, वो इंटर हो रही हैं ABS के अंदर, ठीक है। और बाकी जो दो तारें हैं वो आउट हो रही हैं, ये वाली, ठीक है। अब जहाँ तक है मेरा ख्याल है हमारी कम्युनिकेशन ABS के साथ भी नहीं हो रही, और ABS की कम्युनिकेशन नहीं हो रही, तो इट्स मीन कि हमारा जो ABS है वो हमारा शॉर्ट है, वो ख़राब है, ठीक है। और ये आगे जो है ना हमारी जो कैन है, शॉर्ट होने की वजह से हमारी किसी भी कंप्यूटर के साथ कम्युनिकेशन नहीं हो रही। तो इसका फिर एक यही है कि ये जो दो तारें हैं कैन की, अब सिंपली हाल तो ये है कि इसकी मैंने तारें कट करके, ये देखें, यहाँ से पीछे से ये दो तारें आ रही हैं और दो तारें यहाँ से ये ECM में जा रही हैं, ये वाली, ठीक है। अब मैंने इनको इनके साथ ज्वाइन किया, और ये जो पीछे से दो तार कैन की आ रही हैं, ये अंदर से आ रही हैं, जो यहाँ से कनेक्टर है इसमें। अब यहाँ से ये जो दो तारें हैं ये हमारी ECM में जा रही हैं, ECM में से होकर एक इनपुट है और उसके बाद आउटपुट दो तारें हैं, सेम कलर की हैं, और वो यहाँ से ट्रांसमिशन में जा रही हैं, ठीक है। ये रही ये दो तारें, ठीक है। अब बहुत ही सिंपल है, अगर आप ABS चेंज करेंगे तो वेल एंड गुड, अगर नहीं आप चेंज करेंगे तो इसका बेहतरीन हल ये है कि जो यहाँ से ये दो तारें आ रही हैं इनपुट वाली साइड पे, आप इनकी जो ECM की तारें हैं आगे जा रही हैं वायर्स, आप इनको कट करो, ABS की आउटपुट पे खली वली करो, ठीक है, और आप यहाँ से इसको कनेक्ट कर दो। तो उसके बाद चाहे आप कनेक्टर लगा दो, चाहे कनेक्टर उतरा हुआ हो, नो प्रॉब्लम, आप की जो कैन है वो बहाल हो जाएगी। जो अभी इस ABS की वजह से हमारी जो शॉर्टेज है और हमारा काम नहीं हो रहा, ठीक है। अब उसका हमें कोई टेंशन नहीं है, सिंपली आपने ये जो दो तारें हैं आपने यहाँ से इनको कट करनी है, जो ECM की तरफ जा रही हैं, ये वाली, ये देखें, ये यहाँ से इधर आ रही हैं ECM में। आपने ये जो दो तारें इसी ABS से आउटपुट हो रही हैं वहाँ से तारें कट करनी है, ठीक है। आपने ये तारें कट की, ओके। और आपने क्या करना है, सिंपली अगर आपकी कम्युनिकेशन नहीं हो रही ECM के साथ, तो आपने ये इनपुट जो ABS में तारें कैन की जो जा रही हैं और वहाँ से फिर वापस निकल रही हैं, आपने जो निकल रही हैं उनको कट करना है, और जो आगे तारें जो आउटपुट हो रही हैं उनको कट करके, यहाँ से कट करके उनको सिंपली आपने इसके साथ ज्वाइन कर देना है, जो तारें ABS में इनपुट हो रही हैं, ठीक है। जो ABS के अंदर दो तारें जा रही हैं, आपने उनको आपस में ज्वाइन कर देना है। इससे क्या होगा, आपकी अगर ABS शॉर्ट है या कोई भी इशू है तो आप उसको छोड़ें, आपने डायरेक्टली यहाँ से आपने बाईपास कर दिया, और हमारा ECM भी कम्युनिकेशन करेगा और TCM भी कम्युनिकेशन करेगा। और ये देखें, मैंने करने के बाद मैं आपको दिखाता हूँ। इसके बाद ये देखें, मेरी जो फ्यूल गेज थी वो भी नहीं काम कर रही थी, और प्लस पार्क की लाइट जो है ये भी नहीं काम कर रही थी। अभी
ओके, और हमारी गाड़ी स्टार्ट भी हो रही है। ओके, तो ये इसमें प्रॉब्लम ये है कि हमारा जो ABS है वो शॉर्ट है, जो उसके ABS में मसला है, उसकी वजह से ये इशू आ रहा है। तो थैंक यू, आपने अपना कीमती टाइम दिया और कोशिश पूरी की है कि थोड़ी सी डिटेल के साथ बताऊं। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो आप काइंडली इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें। ओके, थैंक यू, अल्लाह हाफिज़।